अरे राजू, आज दुकान खाली छोड़कर कहाँ चला गया? चलो कोई बात नहीं, आज मैं उसके दरवाजे में से ये शीशा निकाल कर ले जाऊंगा, क्योंकि वो मेरे पिछले पैसे नहीं दे रहा, इसलिए मैं ये शीशा चुरा कर भाग जाता हूँ। हाँ, ये कैसी आवाज है? ये क्या हो गया? अबे ये क्या, मेरे दरवाजे का शीशा निकाल कर कौन ले गया? मुझे लगता है वो चिंटू ही आया होगा। अरे चिंटू, तू सुबह से कहाँ गया था? घर भी नहीं आया। अरे नहीं पापा, मैं तो कहीं बाहर गया था। बेटा आज तू नहीं बचेगा, तेरी बातों का हमें पता लग गया। तू उस राजू के घर गया था और उसका शीशा चुरा कर ले आया। तू ऐसे नहीं मानेगा, चल आज मैं तेरी पिटाई करता हूँ। अरे पापा मुझे छोड़ दो, अब मैं आगे से ऐसा नहीं करूँगा।